इसका वैद्युत का। ठीक है, तो 6 क्वेश्चन में क्या क्या दे रखा है, व्यास दे रखा है 0.5 mm, प्रतिरोधकता दे रखी है ये, प्रतिरोध दे रखा है ये। पहले तो आपको सारी चीजें बताऊं क्या दे क्या रखा है। व्यास, व्यास मतलब बी कह सकते हो उसको, बी कितना है 0.5 mm। अगर बी 0.5 है तो इसकी त्रिज्या, त्रिज्या से हमें लेना देना होता है। त्रिज्या कितनी हो जाएगी इसकी, आधा 0.5 डिवाइड बाई 2 mm। सही है। ये प्रतिरोधकता, प्रतिरोधकता क्या होती है, रो। सर डी है क्या, डी व्यास मान लिया है डी होता है, डी डायमीटर, सिंबल सिंबल है ना, व्यास का सिंबल डी डायमीटर, डी होता है, त्रिज्या आर होती है, रेडियस। ये क्या है, प्रतिरोधकता क्या होता है मैंने, रो। रो कितना दे रखा है 1.6 into 10 की पावर -8 ओम मीटर। ठीक है, प्रतिरोध मतलब आर दे रखा है कितना आपको 10 ओम। ये कह रहा है कि अगर व्यास इतना है, प्रतिरोधकता इतनी है, अगर हमें 10 ओम का प्रतिरोध बनाना हो, एक तार है, इसकी प्रतिरोधकता मतलब इसकी जो इसमें मटेरियल है उसकी गुण है, ये कितना होता है, ये होता है। इसका तार का व्यास फिक्स कर दिया इतना है। क्या कितना लंबा तार लेंगे प्रतिरोध 10 ओम बन जाए, कितना लंबा तार लें कि प्रतिरोध 10 ओम बन जाए, लंबाई पूछ रहा है कितना लंबा तार काट दें। ठीक है, तो कैसे पता करेंगे हम कितना लंबा तार चाहिए, हमारे पास फॉर्मूला है प्रतिरोध वाला, जिसमें प्रतिरोधकता वगैरह आती है, मतलब इसमें प्रतिरोधकता आती है, तार की लंबाई आती है, व्यास आता है, ये सब आता है। तो एक फॉर्मूला आर बराबर क्या होता है, रो एल अपॉन ए, बताया याद आपको। ठीक है, यहाँ पर ए क्या होता है, ए होता है आपका रो एल, एक की वैल्यू है पाई आर स्क्वायर। जो क्षेत्रफल होता है क्या, वृत्त है, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है पाई आर स्क्वायर। ठीक है ना, तो एरिया की जगह पाई आर स्क्वायर लगा दिया मैंने। अब देखो हमें तो एल चाहिए, तो सब इधर ले आओ, आर ये डिवाइड में है, इधर आके गुणा में आ जाएगा, ये गुणा में है, नीचे जाके डिवाइड में चला जाएगा, इधर केवल एल रहेगा, लंबाई होना चाहिए। सही है, तो लंबाई के निकालने के लिए आर की वैल्यू 10 रख दो, पाई की वैल्यू 3.14 रख दो, या 22/7 रख दो। अगर कटने लायक हो कुछ तो, कटने लायक ऐसे मुझे लग नहीं रहा कुछ। आर की वैल्यू की 0.5 3.14 ही रख दो, 3.14। आर स्क्वायर को 2 बार लिखना पड़ेगा, एमएम में है, सबसे बड़ी दिक्कत है इसमें एमएम में, तो हम इसको मीटर में चेंज करें पहले, क्योंकि ये जो यूनिट है मीटर में दे रखी है, इसको मीटर में कैसे चेंज करेंगे, यही कर दे रहा हूँ। पहले तो एमएम से इसको आप चेंज करोगे किसमें, सेंटीमीटर में। सेंटीमीटर चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, 10 का डिवाइड, और फिर मीटर में चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा 100, या फिर ये कह सकते हैं एमएम से मीटर चेंज सीधे 1000 का डिवाइड मार दो, ये हो जाएगा। एमएम से सीधे कितना पहुंचेगा मीटर में, तो 0.5 था ये, डिवाइड बाई 2 था, मैंने 1000 की डिवाइड मार दी, ये मीटर हो गया। ठीक, अब इतना लंबा चौड़ा कैसे लिखेंगे भाई, अब इसको एक काम करते हैं, 2 से आप इसको डिवाइड करो, कितने बार जाएगा, 2 बार और फिर 5 बार, 5। ये जो ऊपर जाके 10 की पावर -3 लिख दूंगा इसको। सही है, समझ आ रहा है क्या कह रहा हूँ। ठीक है, एक और बात ध्यान से समझना मेरी, 2 से मैंने 0.5 में डिवाइड किया तो 0.25 आया, ये 2 कहां से हां 2 से भाग दे दिया मैंने 0.5 में, 2 से पॉइंट आया, 2 से 5 2 बार जाएगा, फिर 1 बचेगा, 5 बार जाएगा, ये ऊपर ले जाएगी पावर। मैं इसको एक तरीके से और लिख सकता हूँ, कैसे, अगर मैं पॉइंट को थोड़ा आगे सरका दूं 2.5 हो जाएगा, लेकिन 10 की पावर -4 हो जाएगी। बात आपको समझ अगर नहीं आई है तो मैं एक्सप्लेन और कर दूंगा, बाकी खुद से सोचो आप, पॉइंट अगर इधर सरकेगा तो पावर एक कम हो जाएगी, -4 हो जाएगा। आर स्क्वायर कितना आ गया भाई, 2.5 into 10 की पावर -4, 2 बार लिखना पड़ेगा क्योंकि आर स्क्वायर है, 2.5 into 10 की पावर -4। नीचे क्या आ जाएगा, रो क्या है भाई, रो की वैल्यू कितनी है, 1.6 into 10 की पावर -8। सही बात है, बोलो। अब देखो एक फायदा हुआ, ये पावर -4 पावर -4 दोनों पावर -8 हो गए, ठीक है, इससे पूरा का पूरा सुपड़ा साफ हो गया। अब हमें करना है इसको कैलकुलेट। अब इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे, कुछ कट पिट रहा है तो काट दो, ठीक है ना, 25 कटेगा किसी से, कटेगा किसी से कुछ नहीं। एक काम कर सकते हैं, जो मैं बता रहा हूँ, पहले पॉइंट हटा दूं, तो पॉइंट से आप गड़बड़ करोगे कहीं ना कहीं। इस पॉइंट को अगर मैं हटा दूं, इसको भी हटा दूं और इसको भी हटा दूं, तो नीचे 4 जीरो आएंगे,
दो ये वाले, एक ये, हाँ और इस पॉइंट को हटा दो तो ऊपर एक जीरो जाएगा। ये सही बात है, एक जीरो था, एक जीरो से तो एक जीरो काट ही दो। ठीक है। ठीक है, अब समझो ध्यान से। अब 25 से कैसे कटेगा ये? 25 से काट दो ये 1000, 25 से 100 जाता है 4 बार, 25 100 का 100। ये तो 1000 है। हाँ कोई बात नहीं, चार बार क्या, फिर छोटे लगा दिया। हाँ मैं कह रहा हूँ तो काट दो। तो 25 से पूरा काट दिया मैंने ये। अब इसके बाद 40 रहेगा, ये वाले जीरो से ये वाले जीरो को करो खत्म। ओके। ठीक है, कैलकुलेशन हो सकता है आपको लग रहा होगा ये बहुत बेकार हो गई, तो मैं इसको दोबारा से इधर थोड़ा सा लिख दे रहा हूँ। ये 314 बचा, ठीक है, 25 बचा है, 25 ऊपर लिखो। नीचे कुछ नहीं बचा, नीचे 16 16 और 4, 16 और 4। एक काम कर सकते हैं हम, काम क्या कर सकते हैं, कुछ काम नहीं कर सकते, काट लो थोड़ा और कट रहा है तो, और कोई ऑप्शन है नहीं आपके पास। 2 से ही कटेगा ये, 2 से एक बार जाएगा, 5 बार जाएगा, 7 बार, 2 से कटेगा, 2 से 2 बार गया, और 2 से कितने बार जाएगा ये, एक बार, फिर 5 बार, फिर 7 बार। अब बाकी तो डिवाइड करनी पड़ेगी फिर आपको, ये नीचे 16 में 32 बन जाएगा, ऊपर गुणा कर लो, नीचे अगर ज्यादा दिक्कत आए आपको तो ऐसे छोड़ देना, ऊपर की गुणा कर लो, नीचे गुणा कर लो, जो भी आंसर आए क्या निकाले तो मीटर में आंसर आ जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात को? मीटर में आंसर ये आ जाएगा जो भी आएगा, बस इसकी गुणा इसमें करके ऊपर लिख देना, इसकी गुणा इसमें करके नीचे 32 आएगा। ओके। डिवाइड ना मारना चाहो तो इतना छोड़ देना, नहीं तो डिवाइड मार के पॉइंट में लिख देना आंसर। समझ पाए मेरी बात को या नहीं? हाँ जी। क्वेश्चन समझ में आया आपको? इम्पोर्टेंट है इस फॉर्मूले पे क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं पेपर में। सर ये फॉर्मूला कब लगेगा, मतलब क्वेश्चन में क्या क्या? क्वेश्चन में या तो लंबाई के बारे में चर्चा हो, क्षेत्रफल के बारे में चर्चा हो, प्रतिरोधकता अगर दे रखी है तो जाहिर सी बात है फॉर्मूला ये लगना है। प्रतिरोधकता क्या होती है? रो। रो तो इसी फॉर्मूले में, और तो फॉर्मूले है ही कितने आपके में, तो इसी तो फॉर्मूले हैं। बताया हां सारे चैप्टर में बताया। क्या नहीं बताया? फॉर्मूला बताया है। अगर वैसे ही लिख दूंगा फॉर्मूला यार, कैसे बात करते हो आप? तो ये फॉर्मूला था, उसमें से जो क्षेत्रफल होता है, जैसे तार है यूं करके जा रहा है तो ये वृत्ताकार ही तो होगा, ठीक है, पाई आर स्क्वायर होगा, ठीक है, तो पाई आर स्क्वायर लगाना पड़ सकता है, लगाना पड़ा जैसे यहाँ पर ए का मान पाई आर स्क्वायर, बस ये फॉर्मूला, इसको बदल के ये वाला फॉर्मूला। ये दो फॉर्मूले हैं, जितनी चीजें दे रखी सारी लगा दो, एक चीज पूछी होगी उसको निकाल दो। जैसे लंबाई पूछी तो लंबाई निकाल दी, हो सकता है सारी चीज लंबाई दे रखी होती प्रतिरोध निकाल पूछता, हो सकता है सारी चीजें दे रखी होती प्रतिरोधकता पूछता, ठीक है, कोई एक चीज पूछ सकता है, बाकी चीजें देंगे। तो सवाल है इम्पोर्टेंट, सवाल है इम्पोर्टेंट, फॉर्मूला इम्पोर्टेंट है बेसिकली। ठीक है, फॉर्मूला याद हो। हाँ अच्छा, अब इसमें क्वेश्चन यहाँ पर खत्म नहीं हुआ, अभी तो इसका मान निकल आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ये आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन उसने और भी पूछा है थोड़ा सा, क्या पूछा बताओगे मुझे? यदि इससे दोगुने व्यास का तार ले तो प्रतिरोध में क्या अंतर आएगा? किसमें किसमें क्या अंतर आएगा? प्रतिरोध में। बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात, तो फॉर्मूला होता है ये, अगर मैं व्यास को दोगुना कर रहा हूं मतलब त्रिज्या दोगुनी कर रहा हूं, भाई किसी का व्यास है 10 मतलब त्रिज्या 5 होगी, व्यास अगर मैंने दोगुना कर दिया मतलब व्यास कर दिया 20, इसका व्यास 10 था तो त्रिज्या 5 थी, अब व्यास 10 से 20 करूंगा मैं तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी? 10। त्रिज्या भी दोगुनी होगी, 5 से 10 त्रिज्या दोगुनी होगी। ठीक है, अब अगर और जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है? पाई आर स्क्वायर। क्या होता है? पाई आर स्क्वायर। अगर मैं आर को दोगुना कर रहा हूं तो क्षेत्रफल कितने गुना हो जाएगा? अगर मैं आर को दोगुना कर रहा हूं तो क्षेत्रफल कितने गुना हो जाएगा? आर को दोगुना कर 4। कैसे? पाई तो क्या लग गया? आर की जगह मैं 2 रखूंगा, 2r रखूंगा, 2r का स्क्वायर होगा ये। ठीक है, तो पाई 4 आर स्क्वायर, 4 को आगे कर लो 4 पाई आर स्क्वायर। पहले जो क्षेत्रफल था ये ए बाद वाला है, ये पहले वाला है, ए डैश कर लो इसको। पहले जो क्षेत्रफल था पाई आर स्क्वायर था, जब मैंने त्रिज्या कर दी r से 2r, r से 2r तो r का 2r का स्क्वायर हुआ तो 4 आएगा। अब क्षेत्रफल जो आया वो कितना हो गया? 4 गुना हो गया पहले का, देखो
4 आ गया, पहले पाई स्क्वायर था 4 पाई स्क्वायर। त्रिज्या 2 गुनी करने पे क्षेत्रफल 4 गुना, त्रिज्या 3 गुनी करने पर क्षेत्रफल 9 गुना। क्यों? क्योंकि 3 का स्क्वायर हो जाएगा। समझ गए? तो बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात को। जो सवाल दे रखा है उसमें ये बोला है कि पहले प्रतिरोध था हमारा 10, पहले बाद में वो ये कह रहा है कि त्रिज्या कर दी 2 गुनी, त्रिज्या कर दी 2 गुनी, तो क्षेत्रफल त्रिज्या कर दी 2 गुना, तो क्षेत्रफल एरिया 4 गुना। अभी यही बताया मैंने। और प्रतिरोध कितने गुना? प्रतिरोध कितने गुना? भाई क्षेत्रफल अगर 4, ये बटे में होता है क्षेत्रफल, अगर इसको आप 4 गुना करोगे तो ये 4 गुना करोगे तो 4 नीचे आएगा ना, 4 नीचे आएगा तो प्रतिरोध हो जाएगा 1/4 गुना। बात समझ पाया मेरी या नहीं? भाई अगर क्षेत्रफल को 4 गुना करोगे तो क्षेत्रफल तो नीचे आ रहा है, नीचे वाली चीज 4 गुनी होगी तो 1/4 गुना हो जाएगा ना। समझ पाए मेरी बात को? नहीं 1/4 मतलब 1/4। कुछ मैंने लिखा है यहाँ पर इम्पोर्टेंट सा, आप इसको अपनी कॉपी में छाप भी लेना अलग से, साफ साफ इसको भी छाप लेना। ये दोनों एक ही चीज है, दोनों एक ही चीज है। तो पहले r था 10, अब r कितना होगा? 1/4, क्योंकि त्रिज्या होगी 2 गुनी, 1/4 गुणा 10। सॉल्व करोगे तो कितना है? 2.5 ओम। ठीक है, एक सवाल हमने डिस्कस किया, थोड़ा टाइम लगा, क्योंकि कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है, कोई समझने वाली बात नहीं है, क्योंकि आपको कंसेप्ट समझ में आना चाहिए। जो सवाल हमने पहले जो किया था पूरा कैलकुलेशन, उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला सवाल। सर अगर प्रतिरोध में अंतर आएगा तो बराबर पूरी है। पहले r का 10, अब r है 2.5। कब? जब त्रिज्या कर दी 2, व्यास कर दिया 2 गुना। ठीक है, आप इसको छाप लो क्या? कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट से बताया मैंने, ये बॉक्स बताया इंपॉर्टेंट है बॉक्स। ठीक है, इस बॉक्स को करने से पहले सबसे पहले ये बनो, पहले ये लिखो पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये 3 अलग अलग बॉक्स बना लो अपनी कॉपी में। पहले ये, उसके नीचे ये, फिर ये। क्वेश्चन निकाल लेते हैं सर। हाँ, क्वेश्चन पूरा ये वाला बता दी। तो इसके बाद जो सेकंड पार्ट है इस सवाल का, जो सेकंड पार्ट है उसमें पहले ये लिखो, फिर ये लिखो, फिर ये लिखो। बॉक्स के अंदर ही लिखना जैसे मैंने लिखे, आपको समझ आएगा, थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में। तो देखो ये बच्चों सवाल देखो, 7वां आसान है, काफी आसान है। आई के बहुत सारे मान दे रखे हैं, वी के बहुत सारे मान दे रखे हैं। वैसे तो प्रतिरोध पहले कह रहा है ग्राफ बनाओ फिर प्रतिरोध निकालो। ठीक है, कोई बात नहीं, प्रतिरोध तो हम ऐसे भी निकाल सकते हैं, किसी भी V/I कर दो, प्रतिरोध होता है। प्रतिरोध का फॉर्मूला क्या होता है? V/I, ओम का नियम, ओम के नियम में V बराबर IR होता है ना। तो I को नीचे अगर ले आऊं तो V/I बराबर R, वही चीज तो मैंने बताई है, दोनों एक ही चीज तो है। तो यहाँ पर हमें पहले ग्राफ बनाने को बोला है, ग्राफ बना देंगे। दूसरा क्या कह रहा है? प्रतिरोध बताओ। प्रतिरोध तो अभी भी निकाल लो किसी भी वैल्यू से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो प्रतिरोध तो मैं अभी निकाल दे रहा हूँ। वैसे प्रतिरोध कितना हो जाएगा? कोई भी उठा लो, 20 में से ले लो कोई। V/I, V 6.7, I कितना है? 2, इससे डिवाइड मार दो, कितना आएगा? 3.35, ये आ जाएगा 4। समझ पाए मेरी बात को? वैसे थोड़ा अलग आएगा। यहाँ पर होगा क्या, जैसे इसको डिवाइड करोगे तो 3.4 आएगा। यहाँ पर मतलब थोड़ा बहुत, जैसे कोई चीज हम कभी निकालते हैं तो 100% कभी सेम नहीं आता है। सेम मतलब ऐसा नहीं होता है, हम चेक कर रहे हैं तो थोड़ी बहुत ऊपर नीचे होता है। यहाँ से 3.34 आया, यहाँ से 3.4 आएगा, इससे इसको डिवाइड करोगे यहाँ से कितना आएगा, ऐसे कुछ आएगा। कोई दिक्कत नहीं है, हम ग्राफ बना दे रहे हैं। ग्राफ बनाने को बोला है उसने। सबसे पहले एक्स एक्सिस पे ले ले रहे हैं धारा। क्या? धारा मतलब करंट, धारा मतलब I। वाई एक्सिस पे ले रहे हैं क्या? वोल्ट, V वोल्ट। सही है। अब देखो यहाँ पर 0.6 ऐसे दे रखे हैं। ये धारा की कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तो 0.5 से शुरू हो रहा है। 0.5 के अंतर पे ले लूंगा मैं, 0.5, 1, 1.5, 2, मतलब समझ लो क्या कह रहा हूँ? 0.5, 1, 1.5, 2
2.5 आप सोच रहे हो 1.5 तो दे नहीं रखा है भाई, अंतर अगर 0.5 दिया तो 0.5 में चलेगा। 2.5 3 3.5 4 खत्म, इधर चाहिए था 4 तक। तो सर नीचे वाली अलग बनेगी? नहीं नीचे वाली बनेगी। पहले मैंने ऊपर आई वाला ये बना दिया एक्स एक्सिस पे, ठीक है। और जो बी वाला बनाऊंगा वाई एक्सिस पे बना दूंगा। 2 के डिफरेंस पे लूंगा मैं यार 0.2 0.4 0.6 0.8 1, ये 1.0 हो गया, सही है। तो हम 13 तक जाना पड़ेगा, तो लंबा पहुंच जाएगा ये, पहुंचा दूं, बन जाएगा 13 दूनी 26, 26 बन जाएंगे ऐसे। ज्यादा ही बन जाएंगे। नहीं सर 26 नहीं बन पाएंगे, नहीं बन पाएंगे। मैं काम कर रहा हूँ, मैं इनको कितने के अंतर पे ले ले रहा हूँ, मैं इनको ले ले रहा हूँ 4 4 के अंतर पे लेता हूँ, फिर कि 5 5 5 5 पे ले रहा हूँ, बताओ 0.5 ऐसे लग गया उधर, 1 1.0 1.5 2.0 3.0 3.5 4.0 4 5 6 7 8 8 9 9 10 11 11 12 13 13.5 सही है। बना दो फटाफट ग्राफ बना दो, इसका ज्यादा देरी नहीं, टाइम लग जाएगा इसको करने में। 1.6 0.5 पे कितना 1.6 1.6 कहाँ है भाई, ये 1.5 है, हाँ 1 है, ये 1.5 ये 2, थोड़ा सा बढ़ा, फिर 1 पे कितना 3.4, 1 पे कितना 3.4 का होगा, यहाँ से थोड़ा सा नीचे, एक और नीचे। सही है। फिर 2 पे कितना है 6.7, ऊपर है 6.7, 6 है, ये 6.7 यहाँ पे होगा, ठीक है। फिर 3 पर कितना है, 3 पर है 10.2, 10 यहाँ पर है तो 10.2 यहाँ पे होगा। 4 पे कितना है 13.2, 13.2 यहाँ पे होगा। तो इस ग्राफ को बनाना था, मतलब इस लाइन को मिलाना था, मिला दिया, सही बात है। तो ग्राफ बन गया किसके बीच में, धारा और अंतर के बीच में, जिसका कि प्रतिरोध कितना निकल के आया हमारा, प्रतिरोध कहीं से भी निकाल लो आप। तो ये नहीं करेगा। हाँ? अगर पेपर में है ना ये क्वेश्चन आ गया, करंट मास्टर लिखते हैं ना, ये तो इन्हें ऐसे बना दिया है, इसमें कुछ पता चले कि कौन सा किसको लग रहा है? ऐसे नहीं, ऐसे कितना पता चल लोगे तुम, ऐसे का पूरे घंटे एक ही तो रहना बनाओगे वहाँ पेपर में बैठ के, थोड़ा ऑनलाइन बनाना पड़ेगा, हाँ जल्दी जल्दी बनाना पड़ेगा, स्केल से बनाओगे आप, लेकिन ऐसे नहीं। मैंने थोड़ा ऊपर नीचे कर दिए हैं 1 2 3, आप स्केल से वो बनाओगे, पॉइंट पे ले लोगे भी, ऐसा नहीं कि एग्जैक्ट वैसे ही, मतलब 3.4 और 3.4 पे चाहे वो, समझिए कि नहीं, R बराबर B अपॉन I। नहीं ये कि जो पॉइंट पे है ना, ये हमने एक पॉइंट डाल दिया, ठीक है, और उसको दर्शाने के लिए सीधी लाइन कैसे पड़ी? हाँ खींच लो, खींचना चाहो खींच लो, कोई दिक्कत नहीं अच्छा है। दिखाने के लिए। हाँ तो V कितना ले लो आप, V कोई से कौन सी वैल्यू ले लोगे आप, यहाँ से ले लो, कोई उठा लो, इसको उठा लो, चाहो तो आप 10.2, और नीचे कितना है R कितना आएगा ना, 3 बार जाएगा, कितना बचेगा 1 बचेगा, फिर 4 बार चला जाएगा 3.4, तो R बराबर 3.4 हो हमारा, कहीं 3.3 पे आ रहा है, यही आंसर है। समझ गए मेरी बात को, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ध्यान से समझो। तो 8वां जो क्वेश्चन दे रखा है उसमें बस ये है कि धारा जो दे रखी है 2.5 मिली एम्पियर दे रखी है, कितनी मिली एम्पियर, तो इसको आप कन्वर्ट कर दोगे एम्पियर में, कैसे 1000 का भाग एम्पियर धारा निकाल लेना, फिर तो सीधे प्रतिरोध कितना होता है V/I, V दे रखा है, जो भी 12 वगैरह जो भी दे रखा है, I की वैल्यू लगा देना 2.5/1000, सॉल्व कर लेना, आंसर आ जाएगा। हिंट दे दी मैंने, करना खुद से पड़ेगा आपको, हाँ इतना, हाँ ऐसी करना कुछ पता नहीं, 20 दे को 12 दे रखा है, कितना दे रखा है 12, यहाँ तो इसको सॉल्व करना, 1000 ऊपर पहुंचे, काट पीट के आंसर आ जाएगा। इधर समझो, आगे नोट मत करो, समझो, अब आगे समझो।
आगे जो नवा क्वेश्चन दे रखा है उसमें मैं आपको उसी के जैसे दूसरा सवाल बताता हूँ, उसको खुद से करोगे। अगर मैं कहूँ एक ये प्रतिरोध है मेरे पास 2 ओम का, कितने का? 2 ओम। एक दूसरा प्रतिरोध है मेरे पास 3 ओम का। ये एक बैटरी से जुड़ा हुआ है, दोनों श्रेणी क्रम में। कौन से क्रम में? श्रेणी क्रम में। एक बैटरी जुड़े हैं, जो बैटरी कितने की है? 10 वोल्ट की। दोनों का संयोजन का प्रतिरोध कितना हो गया? हाँ? 5। दोनों को जोड़ के कितना आ जाएगा? 5। श्रेणी क्रम में है तो 5 ओम आ जाएगा। तो धारा कितनी जाएगी है बैटरी से निकल के? धारा बराबर क्या होता है? V बटे R। सारे आप अगर कभी कंफ्यूज हो ना तो V बराबर IR सोचना, V बराबर IR सोचना, इसी से जो भी पूछा वो निकाल लेना। मुझे तो डायरेक्ट पता है I बराबर V अपॉन R होता है। हो सकता है आपके दिमाग में डायरेक्ट ना आए, क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो तो डायरेक्ट हो जाएगा। हाँ, एक सेकंड। तो यहाँ से अगर नहीं R दिया रहा तो यहाँ से देख लो, I अगर चाहिए तो R नीचे जाएगा, या फिर इसी में मान रख दो, V का मान रख दो, R का मान रख दो। फिलहाल मैं तो इसमें रखूंगा V कितना है? 10 और R कितना है? 5। तो कितना आ गया? 2 एम्पीयर। तो यहाँ से 2 एम्पीयर का करंट जाएगा, सही है। मुझे ये बताओ 3 ओम वाले प्रतिरोध में कितना करंट है? 3 ओम वाले प्रतिरोध में कितना करंट है? यहाँ से तो 2 निकला, 3 ओम वाले में कितना करंट है? ये बताना, कितनी धारा है? सर ये किसका निकला फिर? 2 भाई मैं पूछ रहा हूँ आपसे, यही तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ। ये 2 तो बैटरी से निकल रहा है करंट। कहाँ से? बैटरी से। 3 वाले में कितना होगा? 3 ओम वाले में ये तो पूरे के लिए तो निकल रहा है, 5 के लिए। 5 के लिए निकला, पूरे के लिए, दोनों के संयोजन के लिए। दोनों के लिए 2 निकल रहा है। अब 3 के लिए तो ये निकल रहा है। बोलो सचिन कुमार, सचिन तेंदुलकर। अरे मेरे भाई, मैंने बताया था सीरीज में, श्रेणी में करंट नहीं बदलता। धारा का मतलब इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं। जितने इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल गए एक बार, अब रास्ता तो एक ही है, सारे के सारे ऐसे ही जाएंगे भाई। बिल्कुल उल्टे जाते हैं, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन सारा का सारा आगे से ऐसे ही जाएगा। जितना दूर से निकलेगा उतना ही 3 से निकलेगा। जोड़ने पे कोई याद है? हाँ, छोड़ने में बात नहीं है। अगर ये समांतर में होते तब तो बटता, समांतर में होते तब तो धारा बढ़ जाती, तब देखना पड़ता किसमें कितना। लेकिन यहाँ तो श्रेणी में है, रास्ते ही नहीं है। रास्ते नहीं है तो इसमें भी 2 एम्पीयर का जाएगा, इसमें भी 2 एम्पीयर का जाएगा। सेम आंसर यही हो गया। 3 ओम वाले में भी कितना है? 2 एम्पीयर भी 2 एम्पीयर है। 3 ओम वाले में भी, मतलब अगर मैं इसको नाम R2 दे दूं, इसको नाम R1 दे दूं, तो I1 I2, इसमें जो करंट जा रहा है I1, इसमें जो करंट जा रहा है I2, दोनों बराबर होंगे। I1 बराबर I2, जो कि हमारे 2 एम्पीयर के बराबर ही, समझ रहे हो? अगर समांतर में होते तब चेंज होता। क्या चेंज होता वो भी मैं बता दे रहा हूँ उसमें। अच्छा, नवा तो कर लोगे आप इसी के अकॉर्डिंग। अब अगर समांतर का भी हो सकता है क्वेश्चन हो, मैं बता देता हूँ कौन सा है। तो ध्यान से मेरी बात सुनो। देखो आपकी बुक में क्वेश्चन नहीं दे रखा, लेकिन मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है? अच्छा, इसमें आपसे ये पूछ सकता था, मेरी बहुत ध्यान से समझना, ये भी नहीं दे रखा जो बता रहा हूँ मैं, लेकिन सुन लो, अच्छी चीज आपको आनी चाहिए। आपको एक बात तो समझ में आ गई कि दोनों में धारा सेम होगी, कोई दिक्कत नहीं है, धारा तो सेम होगी, हम श्रेणी क्रम में, तो श्रेणी क्रम में। लेकिन जो 10 वोल्ट थे, 10 वोल्ट इसमें, 10 वोल्ट यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक भी कहोगे तो 10 वोल्ट का इसमें ड्रॉप हुआ है, 10 विभवांतर है, तो 10 वोल्ट इन दोनों ने खा लिए, इन्होंने 10 वोल्ट खा लिए। 2 वाले ने कितने खाए और 3 वाले ने कितने खाए? आपको ये बताना है। कैसे बताओगे? दोनों ने मिलके 10 खाए हैं, दोनों ने मिलके 10 वोल्ट खाए हैं। 5 नहीं, ये 2 का, ये 3 का है, ये 3 का है। प्रतिरोध इसका ज्यादा खाएगा, ठीक है? कैसे ज्यादा खाएगा? ये बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना। ये R1 कितना है? 2। I1 कितना है? I1 निकल गया है 2 एम्पीयर। R2 कितना है? 3। I2 कितना निकल गया है? 2 एम्पीयर। दोनों में 2 है, ठीक है? तो यहाँ से 2 चला था ये। V2 कितना हुआ? V2 होता है V1 कितना हुआ? V1 होगा I1 गुणा R1, ठीक है? 2 दूनी 4 और V2
V2 कितना होगा? V2 क्या होता है? I2 R2 भाई, हाँ। ओम का नियम यही है, V बराबर IR, V बराबर आइया ओम का नियम बहुत खतरनाक नियम है, ध्यान रखना। यस I2 R2 दोनों गुणा कर दो, 6 4 वोल्ट ये आ रहा है, 6 वोल्ट ये आ रहा है, दोनों मिलकर 10 वोल्ट आ रहा है। बात समझ में आ गई आपको? कोई दिक्कत समस्या परेशानी नहीं? नहीं ठीक है, तो ऐसा भी सवाल पूछा जा सकता है। फिलहाल तो इसमें सिर्फ नहीं पूछा था मैंने आपसे कि 3 वाले में कितना था, ऐसे जो भी नंबर क्वेश्चन है ऐसा ही है, कुछ कट हो गया। अब मेरी बात सुनो आराम से। ओके मैंने इस बार जो प्रतिरोध दिए वो आपको दिए समांतर क्रम में, इसमें दिए समांतर क्रम में। ओके इसके साथ लग रही है एक बैटरी, क्या लग रही है? बैटरी ये है आपका 2 ओम का, ये है आपका 3 ओम का, मतलब R1 है 2, R2 है 3, बैटरी है इस पर 12 वोल्ट की, कितने की? 12। सबसे पहले तो मुझे आप क्या बताओगे, मुझे ये बताओ R1 R2 में अलग अलग धारा पूछी है कि R1 में कितनी धारा जा रही है और R2 में कितनी धारा जा रही है। कैसे लिख रहेगा, कैसे लिख रहेगा? सोचो सोचो सोचो, क्या करोगे? अच्छा पहले ये बताओ, अच्छा ये बताओ यहाँ से धारा कितनी जाएगी, ये बता दो पहले। यहाँ से कितनी धारा जाएगी? बता सकते हो क्या? 2 सवाल है। पहला सवाल तो ये है, इन दोनों संयोजन का प्रतिरोध कितना होगा? इन दोनों संयोजन का प्रतिरोध कितना आएगा R1 और R2 के समांतर क्रम का? समांतर क्रम में कैसे निकालते हैं प्रतिरोध? पहला सवाल ये है। पहला सवाल क्या है? तुल्य प्रतिरोध R1 R2 का, R1 R2 का तुल्य प्रतिरोध। दूसरा सवाल है आपसे R2 में धारा मतलब I2, ये पूछा है। तुल्य प्रतिरोध क्या होता है? अरे वही जो निकालते हैं, निकालना सिखाया नहीं ना कल की क्लास में, परसों की क्लास में। अच्छा ठीक है। दूसरा तीसरा एक सवाल और ले लेते हैं। आई क्या है? जो बैटरी से धारा निकल रही है, धारा आई। ये 3 सवालों के जवाब देने हैं आपको, तो आप क्या बता पाओगे? क्या है आप पे इतना दम कि आप इन दोनों सवालों को, इन तीनों सवालों को हल कर सको? धारा कितनी आ रही है? मैं सर 2 या 3, ठीक है 2 ले सकते हैं ना? क्या 2? देखो आपने जो निकाला, आपने ये जो निकाल लिया, तुल्य प्रतिरोध निकाल लिया, मतलब ये वाला वही फॉर्मूला 1/r बराबर 1/r1 तो 1/r2, ठीक है। आई भी निकाल लिया V/r लगा के, तो ये वाले दोनों निकाल लिए, ये वाला रह गया जो कि सबसे ज्यादा आसान था। कैसे मैं बताता हूँ। ये जो 12 वोल्ट है ना, पहले अच्छा पहले बाद में भी इसको निकाल सकता हूँ मैं, पहले लेकिन यही निकाल रहा हूँ क्योंकि समझाता हूँ, कंसेप्ट समझ आ जाएगा इससे। 12 वोल्ट है, इसका मतलब यहाँ पर +12 है और यहाँ 0 है। जब तक तार रहेगा तब तक प्रतिरोध नहीं बदल जाएगा। यहाँ पर भी 12 वोल्ट है, यहाँ पर भी कितना है 12 है और यहाँ पर भी 0 है। जब समांतर में है, समांतर में विभवांतर सेम होता है, वोल्टेज सेम होते हैं। समांतर में क्या होता है? वोल्ट सेम होते हैं। तो जितना वोल्ट 12 विभवांतर 2 में है, 12 ही 3 में, मतलब V की जो वैल्यू है 2 के लिए, ऊपर वाले के लिए और नीचे वाले के लिए भी 12 है। समझे मेरी बात को? ठीक है। तो अगर मेरे पास यही पे सॉल्व कर दूंगा छोटी सी जगह में, R1 मेरे पास कितना है 2, B मेरे पास है 12, तो I1 कितना होगा? I क्या होता है? B/R 12/2 कितना आएगा? 6 एम्पियर। बोलो आएगा। R2 मेरे पास ये है, वोल्ट मेरे पास वही 12, इसमें भी 12, मैंने बताया दोनों में विभवांतर, दोनों के मध्य विभवांतर 12 ही है, B 12। तब I2 कितना आ जाएगा? B/R 12/3, 12/3 B/R 4 एम्पियर। इसमें 4 एम्पियर करंट जा रहा है, इसमें 4 एम्पियर जा रहा है, इसमें 6 एम्पियर जा रहा है।
इधर से कितना आ रहा होगा भाई, 6 इधर जा रहा है, 4 इधर जा रहा है, तो 10 आ रहा होगा इधर से, समझ रहे हो? हाँ। तो आई कितना आ गया, 10 एम्पियर आ गया। ये वाला सवाल भी हो गया, ये वाला भी हो गया, इसका जवाब हो गया 4 एम्पियर, इस वाले का जवाब हो गया 10 एम्पियर, क्योंकि ऊपर वाले का भी निकाल लिया था हमने। R1 R2 में तुल्य प्रतिरोध, आपने उल्टा प्रोसेस में, आपने जैसे किया मैं उसको उल्टा कर रहा हूँ, आपने पहले ये निकाला, फिर ये निकाला, फिर ये निकालते, लेकिन मैंने पहले ये निकाल दिया, फिर ये निकाल दिया। इसका पता कर लिया 4 एम्पियर, इसका पता कर लिया 6 एम्पियर, टोटल 10 एम्पियर, दोनों हो गए। R1 R2 तुल्य प्रतिरोध 1/R 1/R1 1/R2। R हमें पता करना है तुल्य प्रतिरोध, ये कितना है 2 है, ये कितना है 3 है, सही बात है, ठीक है। तो इसका एलसीएम 6 आएगा, 3 इधर जाएगा, 2 इधर जाएगा, 3 इधर, 2 इधर, 5/6 कितना आ गया, 5/6 आ गया। R कितना निकलेगा, उल्टा कर दोगे, इधर भी उल्टा कर दोगे, 6/5 ओम R आ गया। अच्छा ये टोटल जो 10 एम्पीयर निकाला था, अब तो आप इसको निकाल सकते थे, पहले वाले का आंसर हो गया 6/5, कितना हो गया, दूसरा वाला, तीसरा वाला आप आई आराम से निकाल सकते थे, वैसे तो वैसे ना निकालते तो आई बराबर क्या होता है, V/R, पूरा भी कितना है 12, पूरा भी कितना है R कितना आया टोटल, पूरा R कितना है 6/5, 6 से कटा 2 बार, 5 ऊपर जाएगा 10 एम्पियर आ गया, जो कि यहाँ पर भी आया था। बाकी ये दोनों तो ऐसे निकालने पड़ेंगे जैसे मैंने पहले निकाले, बाकी ये तो निकालना ही पड़ेगा, इसका तो कोई एक ही मेथड है, कोई दूसरा है ही नहीं। इसको हम दोनों, इसको मैंने आई को 2 मेथड से निकाल दिया, आई को 2 मेथड से कैसे, तुल्य प्रतिरोध निकाल के V/I करके, या फिर इसमें भी आई निकाल लिया, इसमें भी आई निकाल लिया, दोनों को जोड़ दिया, टोटल आई आ गया। पहले आई निकाल लेते तो बाहर निकल जाता, तो फिर किसको हाँ इसको ना ये समझा करता तो ये तो निकाल सकता था ऐसे, मतलब वही तो बता रहा हूँ मैं आपको, मतलब I1 I2 निकालता तो ऐसे निकाल सकता था। सचिन ने ऐसे निकाला है, सचिन ने I1 I2 नहीं निकाला, सचिन ने सीधे पहले ये निकाला, उन्होंने V/R लगा दिया, V कितना था 12 लगाया इन्होंने, R जो निकाला 6/5 को लगाया, तो 10 एम्पियर आ गया। समझ पाया मेरी बात को? ये सवाल तो मैंने समझा दिया, आप आराम से इसको एक और बार घर जाके समझना, जब थोड़ी प्रैक्टिस कर लोगे तो समझ आ जाएगा। बुक में नहीं है आपके, लेकिन आ सकता है पेपर में, मुश्किल नहीं है, ये सिलेबस में है। समझ पा रहे मेरी बात को? आ सकता है पेपर में, तो ये वाला सवाल दोनों बहुत ध्यान से समझ लेना, दोनों बेसिक है बिल्कुल। यहाँ पर मैंने V1 V2 निकाला था, यहाँ I1 I2 निकाला, मुश्किल कुछ भी नहीं था, V1 V2 निकालना भी मुश्किल नहीं था, क्योंकि इसमें धारा, दोनों में धारा देखिए अपने कितनी है, उसके अकॉर्डिंग R1 से हमने ओम लॉ लगा के ओम का निकलाया कर दिया। यहाँ पर भी हमारे R तो दे रखा था, दोनों की विभवांतर सेम होगा, तो V अगर पता है, R पता है, तो I निकाल सकते हैं, दोनों में I निकाल लिया था मैंने अलग अलग, आसान था वो भी, टोटल I निकल गया, उस हिसाब से तुल्य प्रतिरोध निकालना आता है आपको। सर ये V = 12 है सर, उसका क्या आधा पता है, I6 कर दिया ये ऊपर, हाँ ये ओम का नियम लगाया है, तो ध्यान से समझो। R1 कितना था, 2 था, दे रखा था, 12 वोल्ट की बैटरी थी, 12 वोल्ट जो है वो इसके अक्रॉस भी 12 ही रहेगा, इस यहाँ इसके अक्रॉस को पता नहीं हिंदी में क्या कहते हैं, इसमें 12 वोल्ट रहेगा, इसमें भी 12 रहेगा, क्योंकि दोनों समांतर में है, ठीक है। अब R 2 है, B 12 है, तो I बराबर क्या होता है, V/R, अच्छा B 12 I 2 R 2, I कितना है 6 एम्पियर, समझ पाए क्या नहीं? ये मैंने इसके लिए अलग किया है बिल्कुल, इस प्रतिरोध का ये तामझाम हो गया, इस प्रतिरोध के लिए किया था मैंने, यहाँ B 12 था, R 3 था, I क्या होगा 12/3, 4 एम्पियर इस प्रतिरोध के लिए किया मैंने। ये बिल्कुल दोनों प्रतिरोध के लिए अलग अलग किए, इन दोनों का किसी भी चीज से कोई संबंध नहीं है, तो भी समांतर वोल्टेज से होंगे, दोनों में वोल्ट 12 रख के, जैसे दोनों में यहाँ करंट 2 रख के किया था, ऐसे दोनों में करंट वोल्ट 12 रख के मैंने दोनों अलग कर दिए, ठीक है। बाकी सब प्रोसेस करना चाहो तो अलग से कर सकते हो। समझ पाए मेरी बात को? थोड़ा आराम से घर पर जाके आराम से वीडियो देखना, समझना, जितना समझ आ जाए हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर 10 क्या कह रहा है, अच्छा सवाल है काफी, पूरे सारे न्यूमेरिकल, एक न्यूमेरिकल इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर का, सारे न्यूमेरिकल पे अच्छी कमांड होनी चाहिए आपकी, ठीक है। बहुत अच्छे से समझ लो सारे न्यूमेरिकल, और
एक नंबर तो पक्का, एक मतलब एक सवाल तो पक्का होगा ही, ठीक है। इसमें इसी से, इसी न्यूमेरिकल से एक नंबर, एक तो न्यूमेरिकल आने ही आना है, इसी से आएगा, ये भी गारंटी है, इसी से आ जाएगा। इतने कर लो, इतने सारे आपने समझ लिए जितने मैं समझा रहा हूँ, तो एक सवाल आपका पक्का हो गया 5 नंबर का, प्लस 6 नंबर का। हाँ 6 नंबर का, प्लस दूसरी चीज ये, एक तो चीज ये है कि न्यूमेरिकल होता है जल्दी हो जाता है, थोड़ी ज्यादा लिखनी पड़ती है, ठीक है, और पूरे के पूरे 6 नंबर ही मिलेंगे। तो दूसरी बात ये जो आप पढ़ लोगे आज, इस चैप्टर को अच्छे समझ लोगे, इससे आगे आपके आने वाला जो क्लास है 11 12 उसमें बहुत ज्यादा राहत मिलेगी आपको समझने में, विद्युत को। समझ रहे हो ना मेरी बात को? फिलहाल जो ये है कि प्रतिरोध लग रहे हैं कितने, हाँ आप कह रहे हो सर ये क्वेश्चन सारे कर लिए, में से क्वेश्चन 100 मतलब 100% मिल ही जाएगा पेपर में, बोर्ड एग्जाम में। हाँ, और क्या कह रहा हूँ मैं? अपनी तरफ से देखे सारे। नहीं, किसी ऐसे ही मिलेगा, बिल्कुल थोड़ा बहुत घाटा ऊपर नहीं हो सकता है। पर ध्यान से सुनो मेरी बात, ये 176 ओम के कुछ प्रतिरोध हैं, ठीक है। हो क्या रहा है, अभी और भी हो सकते हैं नीचे, ये एक बैटरी से जुड़ रहा है, किससे? बैटरी कितने की है? 220 वोल्ट की। ये बैटरी है भाई आपकी 220 वोल्ट की। ये 176 के प्रतिरोध हैं, कितने हैं हमको नहीं पता, हमको कुछ नहीं पता। तीन नहीं है, और भी हो सकते हैं नीचे, और भी हो सकते हैं, हमको नहीं पता कितने हैं। हाँ पूछा है, अभी तो पूछा कितने हैं, मैं डॉट कर दिया, मतलब पता नहीं कितने हैं। 220 वोल्ट की बैटरी है। एक बात हमको पता है कि यहाँ से जो करंट जा रहा है 5 एम्पीयर का जा रहा है, ठीक है। तो क्वेश्चन हो गया बहुत आसान, पूछो कैसे। अगर ये 5 एम्पीयर करंट जा रहा है, 220 वोल्ट की बैटरी है, तो हमें संयोजन का प्रतिरोध पता चल जाएगा, ठीक है। मान लो इन सब की जगह पर एक ही प्रतिरोध होता, मान लो इन सब की जगह पर एक ही प्रतिरोध होता। अच्छा, बैटरी 220 वोल्ट की है हमारी, 5 एम्पीयर का करंट जा रहा है, ये प्रतिरोध R मान लिया। क्या मुझे बता सकते हो R का क्या मान होगा? अगर ये 220 है, ये 5 वोल्ट का 5 एम्पीयर का करंट जा रहा है, तो R क्या होगा? हाँ कितना? 44। बिल्कुल सही जवाब है। पूछो कैसे, क्योंकि ओम का नियम लगा देंगे। अगर आपको नहीं पता है तो सिर्फ वही देखो, ओम के नियम से अगर आप सीधे सीधे V बराबर आगे लिखो, अगर आपको कुछ नहीं पता है तो कि R बराबर क्या होगा, V बराबर ऊपर नीचे दिमाग में नहीं आ रहा है, ये लिखो। D की वैल्यू 220, I की वैल्यू 5, R की वैल्यू पता नहीं, 5 नीचे आएगा तो R हो जाएगा 44 ओम। सही बात है? कोई दिक्कत नहीं। अब वो करना क्या है, कितने प्रतिरोध, कितने संयोजन करें हम यहाँ पर कि उनका संयोजन का आंसर 44 आए। कितने? 4। तो हमें देखना पड़ेगा कैसे करेंगे, और ध्यान से मेरी बात को समझ लो, ठीक है। यहाँ पर जब निकालते हैं, एक फॉर्मूला बता रहा हूं मैं आपको। फॉर्मूला ये है कि अगर समान प्रतिरोध है, जैसे ये 10 का है और ये भी 10 का है, कितने हो जाएगा? ये भी 10 का है, कितना हो जाएगा? 20। अगर समांतर क्रम में 10 और 10 का कितना हो जाएगा? 5। एक और लगा दिया, अब कितना हो जाएगा तीनों का संयोजन का? है? 10 नहीं हुआ, 15 ना 5 तो दोनों में हो रहा है, वो 5 का आधा 3.3। तो मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, अरे मेरी बात सुनो। जब 2 थे तो आपने 5 बताया, आपने 10/2 कर दिया था। जब 3 है समांतर क्रम 5 क्रम में सेम होने चाहिए तीनों, ये बात ध्यान रखना, तो 10/3 कर दोगे। अगर 4 होंगे तो 4 कर देंगे, डेरा बंद करो यार, 10/4 कर दोगे। इसका जो संयोजन का प्रतिरोध आएगा वो 10/4 हो जाएगा। अगर ये 176 के x है, कितने हैं? x, तो इनके संयोजन का प्रतिरोध कितना हो जाएगा? 176/x, ठीक है। अगर ऐसे x है, अगर 176 के x है, तो संयोजन
संयोजन का प्रतिरोध होगा 176/x। लिखना पड़ेगा माना माना x प्रतिरोध पार्श्व क्रम में लगे हैं। सही है, x मान लिया। तो क्या हो जाएगा 44 बराबर 176/x। भाई संयोजन का प्रतिरोध यहाँ से तो 44 आया ना, यहाँ से वोल्ट और करंट से पता चला कि इसका प्रतिरोध जो आने वाला है वो 44 है संयोजन का। 44 बराबर, और यहाँ से अगर ये x है तो 176/x होगा। 144 बराबर 176/x, x को इधर ले आओ, 176 को इधर ले जाओ, 44 इधर, 4 आंसर आ जाएगा। तो x बराबर 4 मतलब 3 तो हमने बनाई थी, एक और बना दो, 4 होते ही है टोटल। समझ पाए मेरी बात को? अच्छा सवाल था, उम्दा सवाल था, बेहतरीन सवाल था, उसको समझ लो, दिमाग को देखो, बैठा लो, ठीक है।